Hello friends, welcome to Unacademy Studio Rice. This is me, Dr. Sidharth Arora. Friends, today is a new day, new course, new everything. We are going to start with Class 9 Polity. Class 9 Polity, जब आप book पढ़ोगे तो तुम्हें advanced level समझ में आना लग जाएगा कि तुम्हें पता चल जाएगा कि कहाँ से jump करना है from the so-called elementary या basic study to a more difficult process. Okay? So you have to start reading it in far more detail. मैं तुम्हारी help कर सकता हूँ, right? But because you will have to do it for your own exam, please याद रखना इसके लिए एक perspective development की जरूरत होती है. Perspective development क्या होती है? जब तुम खुद book पढ़ते हो, okay? तुम खुद understand करते हो या तुमको कोई word by word समझाता है, which is obviously not possible on YouTube channels. मैं इसलिए तुम्हें बार-बार बोल रहा हूँ कि this is about me for the time being. Okay, I hope you already we met several times. I'm a practicing advocate in the Supreme Court of India and I've been teaching people like you who are UPSC aspirants for the last several years. The point, my friends, jo important hai, jab hum ye karenge, that is class 9, chapter 1. Main tumhe baar baar yahi baat ko aspect dilana cha raha hoon aur tumhe, I'm just trying to drill that logic into your head. Ki ab dheere dheere tum realize karoge ki topics mein ek depth aani start ho jayegi, ek width aani start ho jayegi. Why? Because अब ये बहुत सारे perspectives को एक साथ include करेगा, so there will be इसका topic का नाम ही बड़ा अच्छा है, it is democratic politics, okay? जब politics आ जाता है, तो it becomes a very broad topic. जो point यहाँ पर आप लोगों को खुद को appreciate करना पड़ेगा, my friends, कि आप खुद ये topics करोगे ना, तो तुम्हें पता नहीं चलेगा how to connect it to the advanced level जो कि UPSC expect कर रही है. 90% students UPSC में fail इसलिए हो जाते हैं. Because उनको ये नहीं पता चल रहा होता कि examiner actually expect क्या कर रहा है, उसको examiner को impress करना नहीं आता, कितने words में answer लिखा जाए, क्या लिखा जाए, कौन सा point पहले लिया जाए, और दूसरी बात तुम्हें पता भी है क्या नहीं. For example, एक बहुत छोटा सा example ले लेते हैं, जैसे president's rule का example आता है, क्या लिखना है उसमें, क्या सिर्फ ये लिख देना है कि महाराष्ट्र में problem हो गई तो वो president's rule है, no, तुम्हें सब कुछ पता होना चाहिए कि आर्टिकल 356 क्या है, उसमें एसआर बोम्बई जजमेंट क्या है, उसमें पंची कमीशन ने क्या बोला, उसको डेड लेटर क्यों बोला गया, उसमें फेडरलिज्म का क्या कॉन्सेप्ट है. जब तुम आंसर्स को इस तरह से कनेक्ट करते हो ना, तो तुम्हें मार्क्स मिलते हैं. मैं तुम्हें बार बार पता पता के बोल रहा हूं कि यूपीएससी में फैक्ट्स के मार्क्स नहीं मिलते, कनेक्शन मैट्रिक्स के मार्क्स मिलते हैं. ओके, ये काम हम तुम्हारे लिए इजीली कर सकते हैं बिकॉज वी आर प्रोफेशनल्स ओवर हियर who are experienced in our own subject. Ye guidance tum kahin se bhi le sakte ho. Lekin, please take the guidance from those people who are used to it. Okay, ye roj karne wale se aata hai. You have to be very aware of what is happening in the UPSC. UPSC ek badi structured exam hai. Tum isko please school college level ki tarah mat lo. Okay, however, agar tumhe ghar pe guide mil gaye, okay, tumhare parents are well qualified, आप उनसे गाइडेंस ले लो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन गाइडेंस लो, राइट. दिस इज व्हाट इज माय टू सेंस अबाउट योर प्रिपरेशन. जब तुम प्लस प्लेटफॉर्म पे हाउएवर आते हो, तो तुम्हें एक कोर्स नहीं मिलेगा, तुम्हें 70 प्लस एजुकेटर्स फ्रॉम ऑल ओवर इंडिया मिलेंगे. मेरा अपना कोर्स होगा पॉलिटी का, ऐसे ही देयर विल बी सोशियोलॉजी, देयर विल बी इकोनॉमिक्स, देयर विल बी हिस्ट्री, प्रीलिम्स से लेकर ऑप्शनल तक ऑल द कोर्सेज विल बी अवेलेबल. बट उससे भी ज्यादा जरूरी, you will get an awesome test series also. Is exam centric test series plus all the subjects ek saal lene par tumhe sirf 40,000 rupees pay karne, sirf hi bol raha hu, because ye bahut reasonable hai aur ye bahut bahut productive hai, bahut bahut effective hai aur bahut bahut efficient hai. Isme agar tum sidlive SIDLIV use this code sidlive, you will get an immediate 10% discount and 36,000 rupees mein tumhe the entire course will be available. Usi tarah se mere college wale friends, please apne aap ko lucky samjho, tumhare paas 2 saal ya 2 saal se zyada hai, you will get all these courses plus the test series at 64,000 rupees. Isme code use karo sidlive SIDLIVE, press apply button, congratulations, you will get this at 57,600 only. करना क्या है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर जाओ, वहां पर लिंक है, टाइम वेस्ट मत करो, सब्सक्रिप्शन लो, ओके, 12 मंथ या 24 मंथ चूज करो, यूज द कोड सिडलाइव SIDLIVE, प्रेस अप्लाई बटन
and 10% immediate discount. Congratulations, you are on the Plus platform. Ab tumko courses dikhai denge. Courses dikhai denge, jaise mera course dikhai de raha hai. Yahan pe likha hua hai, complete course on Polity, Governance and International Relations. Jab complete hai na my friends, main January 2020 tak ye course complete kar dunga. Okay, 4 mahina hoga, uske baad tumko sab kuch revise karne ko aur test series wagera karne ko. Do you realize, tumhari rock solid preparation ho jayegi. Aaj ka topic, Democracy in the Contemporary World. Iska overview dekho. The book is about democracy. In this first chapter, we see how democracy has expanded during the last 100 years. And more countries in the world are now under democracies. More than half of the independent countries in the world today are democracies. Expansion, however, has not been smooth. Democracy kya hai? Sir, democracy ki sabse achhi definition Lincoln saab ne di thi, government by the people, of the people and for the people. Lekin, democracy or dictatorship, democracy or tanashahi, ke beech mein ek bada major war chalta ja raha hai. Plus, sirf democracy hi nahi hoti. Democracy mein bhi bahut sari shades hoti hai. Kyunki hum democracy jab government by the people, of the people, for the people bolte hai, to hum bolte completely free, fair, डेमोक्रेसी. लेकिन कभी कभी हमें एक अलग तरह की भी डेमोक्रेसी दिखती है, जो कि डिक्टेटरशिप और डेमोक्रेसी, अगर मैं इन दोनों को दो अलग अलग जोन्स में देख लूं तो समवेयर इन द मिडल होती है. तो हम डिफरेंट कंट्रीज के एग्जाम्पल देखेंगे जहां पर डेमोक्रेसी फ्री एंड फेयर तो नहीं थी, कहीं पर फ्री एंड फेयर थी. तो जैसे आपका देश में, हमारे देश में, ओके, यूएस में बोला जाता है इट इज फ्री एंड फेयर डेमोक्रेसी, इंडिया इज फ्री एंड फेयर डेमोक्रेसी. Then there are certain countries जहाँ पे अभी भी dictatorship है और certain countries जो somewhere in the middle है. Let's read about each of them. ये बड़ा अच्छा stories बताई गई है of a country called Chile. President Salvador Allende का example लिया गया है. ये President Salvador Allende का photograph लिया गया है. दोनों लिखा हुआ कि Chile के presidential palace, okay, the La Moneda में ये फोटोग्राफ लिया है. उन्होंने हेलमेट पहना हुआ है. आई डोंट नो वेदर यू कैन मेक आउट ऑफ दैट, आउट ऑफ दिस. उन्होंने हेलमेट पहना हुआ है, ओके. और ये 9/11 1973 के, 9/11 मतलब वो वाला 9/11 नहीं, बट 11 सितंबर ऑफ 1973 की है. इनकी स्पीच सुनो प्लीज, ओके. ये स्पीच हो रही है, प्लीज अंडरस्टैंड दिस, ओके. ये स्पीच अभी ये प्रेसिडेंशियल पैलेस में दे रहे हैं. वर्कर्स ऑफ माई कंट्री, आई हैव फेथ इन चिली एंड इट्स फ्यूचर. अदर मैन विल ओवरकम द डार्क एंड बिटर मोमेंट वेन ट्रीजन ओके सीक्स टू प्रिवेल. Keep in mind that much sooner than later, the great avenues will again be opened through which will pass free men to construct a better society. Long live Chile, long live the people, long live the workers. These are my last words, and I am certain that my sacrifice will not be in vain. I am certain that at very least it will be a moral lesson that we will punish felony, cowardice and treason. So, ye apne Chile ke logon ko एड्रेस कर रहे हैं 1973 11 सितंबर को, और खुद बोल रहे हैं कि दिस आर गोइंग टू बी माय लास्ट वर्ड्स. क्यों? क्योंकि थोड़ी देर के बाद ओलंदे साहब, जो कि प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए थे, थोड़ी देर के बाद राइट उनके ऊपर अटैक हुआ. मिलिट्री ने अटैक कर दिया, राइट. एंड द मिलिट्री को ऑन द मॉर्निंग ऑफ 11 सितंबर 1973, मिलिट्री टुक ओवर द सी पोर्ट. Defense Minister was arrested by the military when arrived at his office. Or फिर जब ये start हुआ, 11/7 was a military coup. General Augusto Pinochet, okay. इनके attack पर, इनके orders पर military ने attack किया presidential palace में, और ये president साहब की death हो गई, okay. जब president साहब की death हुई, तो actually वो president साहब की death नहीं हुई, वो democracy की end हो गई. Pinochet became the डी फैक्टो हेड, द डी फैक्टो रूलर, और फिर उन्होंने राज करना स्टार्ट किया फॉर द नेक्स्ट 17 ईयर्स. फ्रॉम अ गवर्नमेंट दैट वॉज इलेक्टेड बाय द पीपल, द पावर शिफ्टेड टू मिलिट्री ऑफिसर्स. दे कुड डू एज दे विश. सर, इसको इतना जोर से क्यों बोला आपने? क्योंकि रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट का कॉन्सेप्ट होता है डेमोक्रेसी में. डेमोक्रेसी में रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट होता है, आंसरेबल गवर्नमेंट होता है. बहुत अच्छा, हमने पहले देखा था कि गवर्नमेंट कुछ भी करती है तो कंसेंट ऑफ द पीपल लेती है. जन आदेश है, ये मैंडेट है. बट यहां थोड़ा ना है, ओके. यहां तो मिलिट्री डिक्टेटरशिप है. पिनोशेस गवर्नमेंट टॉर्चर एंड किल्ड सेवरल ऑफ दोस हु सपोर्टेड ओलंदे एंड दोस हु वांटेड डेमोक्रेसी टू बी रिस्टोर्ड. इनफैक्ट उन्होंने जनरल अल्बर्टो बैचले को, जो चिलियन एयरफोर्स के चीफ थे,
उनको भी टॉर्चर किया, उनको भी अरेस्ट किया. क्यों? क्योंकि उन्होंने उनके मिलिट्री कू में साथ नहीं दिया था. उसी तरह से उन्होंने जनरल बैचलर्स वाइफ और उनके डॉटर को भी अरेस्ट कर लिया था. मोर देन 3000 पीपल वर किल्ड बाय मिलिट्री और मेनी पीपल वर रिपोर्टेड मिसिंग. मिसिंग का ऑटोमेटिक मतलब है कि पर्सनल लिबर्टी ले ली गई विदाउट फॉलोइंग प्रोसीजर एस्टैब्लिश बाय लॉ, जिसको हम मालूम है, मतलब वो कभी रिकॉर्ड में भी नहीं आए कि वो कभी अरेस्ट हुए. ओके, नाउ दिस एंटायर थिंग, नाउ कुछ और हुआ है. प्रेसिडेंट मिशेल बैचले, ये क्या है, कुछ पता चल रहा है कुछ? ये रहा, ये सरनेम दिख रहा है, ये उन्हीं जनरल अल्बर्टो बैचले की डॉटर है जिनको टॉर्चर कर लिया गया था. ओके, और आज आज ओके दिस लेडी ओके विकेम, वो उन्होंने स्ट्रगल्स को अचीव किया, उन स्ट्रगल्स को ओवररीच किया और फिर से वो उसी जनता के दरबार में गए. ओके, दैट इज कॉल्ड जनता की दरबार बोली जाती है ना, दैट दे वी शी वेंट फॉर द मैंडेट ऑफ द पीपल एंड शी वॉज इलेक्टेड द प्रेजिडेंट. माई फ्रेंड्स, आसान नहीं है ये बोल देना. ओके, प्लीज अंडरस्टैंड दैट हम कितना मर्जी रेजिस्ट कर ले, कितना मर्जी मिलिट्री कूस कर ले, राइट, फाइनली द पीपल का जवाब आता है, एक ना एक दिन आता है. सो नाउ सिंस देन चिली हैज हेल्ड 4 प्रेसिडेंशियल इलेक्शन इन विच डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज हैव पार्टिसिपेटेड. ओके, सो एक स्पिनोशेस मिलिट्री डिक्टेटरशिप केम टू एन एंड आफ्टर ही डिसाइडेड टू हैव अ रेफरेंडम इन 1988. उसको लग रहा था, ही वॉज कॉन्फिडेंट दैट इन दिस रेफरेंडम सब लोग बोलेंगे वाह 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 वाह, आप ही कंटिन्यू करो, बट ऐसा नहीं हुआ. ओके, एंड वी विल अंडरस्टैंड दिस एंटायर स्ट्रक्चर दैट इसी तरह से डेमोक्रेसी केम बैक टू चिली. एक और एग्जाम्पल लिया गया है ऑफ पोलैंड. आई डोंट नो अगर तुम्हें थोड़ा बहुत पोलैंड का आइडिया है विद रिगार्ड टू पोलैंड फॉर वॉज फॉर द लॉन्गेस्ट टाइम हैविंग अ ह्यूज इन्फ्लुएंस ऑफ सोवियत यूनियन. ओके, कम्युनिस्ट का बड़ा मेजर इन्फ्लुएंस था ऑन पोलैंड. सो नाउ लेट्स हैव दिस पार्ट फ्रॉम पोलैंड. एट अ टाइम पोलैंड वॉज रूल्ड बाय पोलिश यूनाइटेड वर्कर्स पार्टी. दिस वॉज वन ऑफ द मेनी कम्युनिस्ट पार्टीज दैट रूल्ड इन सेवरल कंट्रीज. अगर तुम्हें थोड़ा बहुत याद है तो पोस्ट वर्ल्ड वॉर टू ओके ईस्टर्न एंड वेस्टर्न कॉन्सेप्ट स्टार्ट हो गया था. इट वॉज अ कोल्ड वॉर एरा बिटवीन द सोवियत ब्लॉक एंड द सो कॉल्ड नेटो ब्लॉक और द अमेरिकन ब्लॉक्स. ओके, कैपिटलिस्ट ब्लॉक जो मर्जी बोल लो उनको, राइट. तो ये पोलैंड वॉज वन ऑफ दोज कंट्रीज जिसको कम्युनिस्ट का कंट्रोल था. ओके, दैट रूल्ड इन सेवरल कंट्रीज ऑफ ईस्ट यूरोप एट दिस टाइम. इन दीज कंट्रीज नो अदर पॉलिटिकल पार्टी वॉज अलाउड टू फंक्शन, पीपल कुड नॉट फ्रीली चूज. अरे सर, ये आपने क्या कर दिया, चूजिंग ऑफ लीडर्स तो था. ओके, ये डिक्टेटरशिप तो था नहीं. आप एवं बोल रहे हो कि ये डिक्टेटरशिप है, मैंने तो नहीं बोला. मैंने तुम्हें क्या बोला कि यार एक डिक्टेटरशिप होती है, एक फ्री एंड फेयर डेमोक्रेसी होती है, फिर समवेयर इन द शेड्स ऑफ ग्रे होते हैं, जो मैंने तुम्हें समझा रहा था. तो पोलैंड में वो शेड्स ऑफ ग्रे वाला कॉन्सेप्ट था. ओके, द पीपल कुड नॉट फ्रीली चूज द पार्टी दैट दे वांटेड टू रूल. दोज हु स्पोक अगेंस्ट द लीडर्स ऑफ द पार्टी, अगेंस्ट द लीडर्स ऑफ द पार्टी ऑफ द गवर्नमेंट वर पुट इन प्रिजन. तो हे, हो तो वही रहा है, नाम अभी यही चल रहा है, लेकिन यू नो इट इज हरकत है, बिल्कुल डिक्टेटरशिप है. On 14th August 1980, Lenin Shipyard mein, okay, in a place called Dank, okay, they went on strike. To strike, wo bhi sarkari shipyard ke against, I hope you are understanding, badi major bagawat hai, alright. So, log to pehle yehi maan ke chale the na, because it was a government shipyard. Government jo itni oppressive hai, itni powerful hai, uske against strike kaise ho sakti hai? But hui, okay. So, if you notice on this part, yahan par ek word likha hua hai, solidarity. Iska actually matlab hota hai solidarity. ओके, द सॉलिडारिटी वाला जो ग्रुप था वो राइज करने लग गया बिकॉज ऑफ दिस एंटायर थिंग. बिकॉज द ट्रेड यूनियंस वॉन्टेड कि हमें इंडिपेंडेंट बनाओ, हमें अपना काम करना स्टार्ट करो. एज द स्ट्राइक कंटिन्यूड अ फॉर्मर इलेक्ट्रिशियन ऑफ द शिपयार्ड, ओके, वे हु वाज कॉल्ड एज लेक वलेशा जॉइन द स्ट्राइक. ही वॉज डिसमिस्ड फ्रॉम द सर्विस इन 1976 फॉर डिमांडिंग हायर पे. जैसे आप डिमांड करने लगते हो, मतलब तुम सरकार को जवाबदारी कर रहे होते हो, डिक्टेटोरियल, चाहे वो डिक्टेटरशिप हो, चाहे इस तरह की थोड़ी सो कॉल्ड ग्रे एरिया ऑफ डेमोक्रेसी, उनको पसंद नहीं आता. ओके, सो दे वांटेड टू राइट टू फॉर्म इंडिपेंडेंट ट्रेड यूनियंस एंड ऑल्सो डिमांडेड द रिलीज ऑफ पॉलिटिकल प्रिजनर्स एंड एन एंड टू सेंसरशिप ऑन प्रेस. सर ये क्या मांग रहे हो? पॉलिटिकल प्रिजनर्स एक्चुअली उन शब्दों को यूज किया जाता है जब तुमको अरेस्ट एंड डिटेंशन हो जाती है विदाउट फॉलोइंग
ड्यू प्रोसेस या फिर प्रोसीजर एस्टैब्लिश बाय लॉ जो आपके आर्टिकल 21 में लिखा हुआ है। लेकिन तो इन लोगों ने डिमांड करना स्टार्ट किया हमें ट्रेड यूनियंस को फ्रीडम दो, ओके, और हमें सेंसरशिप ऑफ प्रेस हटाओ यानी कि फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन दो। द मूवमेंट बिकेम पॉपुलर, ओके, वलेशा ने के साथ सरकार लास्ट में हार मानने लग गई, 21 पॉइंट एग्रीमेंट साइन किया और उन्होंने बोला कि हाँ यार वर्कर्स के राइट्स है टू फॉर्म इंडिपेंडेंट ट्रेड यूनियंस, अगर तुम्हें मालूम है वही हमारे फ्रीडम है, ओके, आज हमारे यहाँ पे भी फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन है, ये चीजें हमने फॉर ग्रांटेड ले लिए ना माई फ्रेंड्स, देखो लोगों को कितना लड़ना पड़ा। After the DANC agreement was signed, a new trade union called as Solidarity, okay, जिसको Solidarność बोलते हैं in Polish language, वो came into force, okay, and it was the first time an independent trade union was formed within the Communist Party. एक साल में, okay, पूरा का पूरा Polish environment में ये पूरा बदल गया। Revelations of widespread communication and mismanagement of government made matters worse for this government. The government led by General Jaruzelski grew anxious and imposed martial law in December 1981 aur thousands of solidarity members ko arrest kar liya gaya. Finally, you have now realized ki wo actually beginning of the end of the so-called dictatorship thi ya jo bhi tum communist rule bolo. एक अग्रीमेंट हुआ, ओके, एंड सॉलिडारिटी कंटेस्टेड ऑन ऑल द 100 सीट्स ऑफ द सेनेट एंड 199 ऑफ दैट। इन अक्टूबर 1990 पोलैंड हैड इट्स फर्स्ट प्रेसिडेंशियल इलेक्शन इन विच मोर देन वन पार्टी कुड कॉन्टेस्ट। वलेशा वाज इलेक्टेड द प्रेसिडेंट ऑफ पोलैंड। कांग्रेचुलेशन, डेमोक्रेसी हैज कम बैक। तुम नोटिस करो ये हो क्या रहा है, हो ये रहा है कि ये एक डिक्टेटरशिप तो नहीं थी, ओके, लेकिन कम्युनिस्ट कंट्रोल इतना जबरदस्त था कि फ्री एंड फेयर डेमोक्रेसी नहीं हो सकती। और हमारी डेमोक्रेसी का एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल, इन इंडिया में डेमोक्रेसी को बोला जाता है इट शुड बी फ्री एंड फेयर एंड एक्चुअली रेगुलर एंड टाइमली ऑल्सो, ओके। तो ऑब्वियसली थोड़ी टाइम बाद तो थोड़ी दुनिया बदली गई, इफ यू रियलाइज सोवियत यूनियन खुद ही टूट गया, ओके, पीपल कुड नॉट, उससे पहले यह होता था पीपल कुड नॉट चूज और चेंज द रूलर्स, देयर वाज नो रियल फ्रीडम, ओके, बट देन ग्रेजुअली हमने नोटिस किया कि जब कंट्रोल चला गया तो हमने बोला डेमोक्रेसी इज अ फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट दैट अलाउज पीपल टू चूज देयर रूलर्स, ओके। अब चूज देयर रूलर्स में किसी तरह का आउटसाइड इन्फ्लुएंस नहीं होना चाहिए, किसी तरह का प्रेशर नहीं होना चाहिए। तो सर आप ये कहां से पढ़ोगे? सर ये हमारा बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्राइन भी है और ये हमारा आर्टिकल 325 एंड 326 भी है, ओके। चेंजिंग मैप ऑफ डेमोक्रेसी हमने देखा 20th सेंचुरी में, बहुत अच्छे मैप्स दिए हुए इसमें। पहले 1900 टू 1950 में बहुत कम कंट्रीज ऐसी थी जिसमें यू वुड सी डेमोक्रेसी, लेकिन अब फिर 1975 में तुम नोटिस करते जाओ ये येलो में आ गई है हमारा देश, हमारा प्यारा इंडिया, ओके, एंड देन नाउ यू नोटिस इन 2000 ये धीरे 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 फैलता जा रहा है, ओके। सो इंडिया बीइंग द लार्जेस्ट डेमोक्रेसी, हमको तो इसको होल्ड करना ही पड़ेगा। सो वी विल हैव टू सी कि वी आर दोस कैरियर्स ऑफ दोस, हमने इंडिया ने यार इतनी डाइवर्स कंट्री थी बट लुक एट द विजन ऑफ द फाउंडिंग फादर्स, उन्होंने हमको यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज दिया, उन्होंने हमको इंश्योर किया कि यार कोई टेंशन मत लेना, हम पे पूरा भरोसा है तुम पर और तुम करोगे फ्री फेयर एंड रेगुलर एंड टाइमली इलेक्शन एंड सो मच सो दैट हमने डेमोक्रेसी में एक बार भी गलती नहीं होने दी। वी हैव अ थम्पिंग वाइब्रेंट डेमोक्रेसी इन दिस कंट्री, जनतंत्र चल रहा है एंड दिस इज हाउ वी आर गोइंग टू फंक्शन ऑन दिस पार्ट। ये जो डेमोक्रेसी का कॉन्सेप्ट है ये 1789 की फ्रेंच रेवोल्यूशन में कॉन्सेप्ट में था, ओके, हम धीरे धीरे ये रियलाइज करते चले जा रहे थे कि पीपल सेड कि ये डिक्टेटरशिप वगैरह जब कुछ भी हो जाता है तो डॉक्ट्राइन ऑफ सेपरेशन ऑफ पावर्स को फॉलो नहीं किया जाता एंड सो ऑन सो फॉर्थ। आई होप यू आर अंडरस्टैंडिंग, ये सेपरेशन ऑफ डॉक्ट्राइन ऑफ सेपरेशन ऑफ पावर्स ऑल्दो दिया एरिस्टोटल ने था लेकिन मॉन्टेस्क्यू जो कि फ्रेंच रेवोल्यूशन था उसने बोला था दैट द स्टेट की पावर शुड बी डिस्ट्रीब्यूटेड इनटू थ्री पार्ट्स, अगर तुम्हें याद है एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेटिव एंड जुडिशरी। पढ़ते चले जाओ, देखो तुम्हारे दिमाग में चलते चले जाना चाहिए। अब तुम छोटे क्लास के बुक्स नहीं पढ़ रहे हो, क्लास 6, 7, 8 हो गया है, अब तुम्हें एडवांस लेवल होना चाहिए, अब तुम्हारा खटाखट कंप्यूटर की तरह कनेक्ट होना चाहिए, ओके। तो जैसे अभी हम अनअकैडमी में बार बार बोलने लगे ना, लेट्स क्रैक इट, ओके, व्हाई लेट्स क्रैक इट, बिकॉज अब तुमको ये लॉजिक ब्रेकअप हो जाना चाहिए, बिल्कुल कंप्यूटर की तरह शुड अटैच, यार ये पॉइंट वहां पर है, ये वाला वो पॉइंट यहां पर है, ओके, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो हम लोगों ने देखा यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज एक बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट था, ओके, 1893 में न्यूजीलैंड वाज द फर्स्ट कंट्री जिसने यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज दिया था। और तुम्हें मालूम है ब्रिटिशर्स ने हमको कभी नहीं दिया था, ब्रिटिशर्स ने इंडियंस को कभी भी यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज नहीं दिया, लिमिटेड फ्रेंचाइज दिया था।
हमेशा लिमिटेड फ्रेंचाइज. तो जब हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली डिबेट्स चल रही थी ना माय फ्रेंड्स, तो लोग बोलने लगे क्या तुम इंडियंस यू नो, तुम्हें क्या यूनिवर्सल एडल्ट सफराज देना है, तुम्हें मालूम ये कैसे होता, तुम तो सब पढ़े लिखे ही नहीं हो, 5-6% है. ओके पांच छह परसेंट तो तुम्हारे पास ये लिटरेसी है, तुम क्या समझोगे. ओके यू विल नॉट अंडरस्टैंड ऑल दिस. डॉक्टर अंबेडकर ने बोला डोंट वरी, हमारे लोगों में विजडम है, एजुकेशन और विजडम में फर्क होता है. हम एजुकेटेड तो बाद में हो ही जाएंगे, लेकिन मेक श्योर कि तुम विजडम में भी आओगे, तुम्हारा विजडम भी इतना स्ट्रांग है ओके इंडियंस का, कि हम लोग एक बार भी इसमें गलती नहीं करेंगे. एंड दैट इज वाई एक बहुत अच्छा क्वेश्चन आता है, इट वॉज अ वेरी ब्रेव स्टेप. वर्ड क्या था, इट वॉज अ वेरी ब्रेव स्टेप बाय द फाउंडिंग फादर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन टू गिव अस यूनिवर्सल एडल्ट सफराज. ओके सो इंडिया ने पहले दिन से ही दे दिया था, 1950 होते ही, दैट इज 1951 में जब वेन वी वेंट फॉर आर जनरल इलेक्शन, वी वेंट फॉर आर यूनिवर्सल एडल्ट सफराज एंड दिस वॉज 100% डन. ओके सो एंड ऑफ कलोनियलिज्म में स्पेशली डेमोक्रेसी राइज होना लगा, पूरा कलोनियलिज्म वॉज बेस्ड अपॉन टेकिंग अवे द डेमोक्रेटिक राइट्स ऑफ पीपल. ओके डेमोक्रेटिक राइट्स को बिल्कुल इग्नोर करने का कॉन्सेप्ट था कलोनियलिज्म. इंपीरियल मास्टर्स जो बोले जाते हैं उनका वन पॉइंट सिंगल पॉइंट एजेंडा था कि किसी तरह से इनके से एडवांटेजेस सक करो, ओके एक्सप्लॉइट करो, और इन कॉलोनीज को इम्पॉवरिश छोड़ दिया गया, कंप्लीटली इम्पॉवरिश छोड़ दिया गया कि यार ये लोग को तो कोई राइट्स की जरूरत ही नहीं है, वी विल ट्रीट देम द वे वी वॉन्ट टू. It was not absolutely acceptable. By end of colonialism was the beginning of democracy. Case of Ghana, country in Western Africa, illustrates a more common experience of former colonies. Ghana used to be a British colony. I hope tumhe thoda bahut yaad hai. Gold Coast bolte the. It became independent in 1957. It was among the first countries in Africa to gain independence. It inspired the African country's struggle for freedom. Okay. Aur isme Nkrumah, son of a Nkrumah के बारे में बात बताई गई है कि उन लोगों ने कैसे प्रोग्रेस किया. नाउ प्लीज अंडरस्टैंड दिस अ वेरी ब्यूटीफुल थिंग. Nkrumah और नेहरू साहब दोस्त थे, आपको मालूम है. पंडित जवाहरलाल नेहरू एंड Nkrumah वर गुड फ्रेंड्स, राइट. जब Nkrumah प्रेसिडेंट बना घाना का, तो Nkrumah डेमोक्रेसी तो थी, बट Nkrumah ने एक नया ही रिजोल्यूशन बनाया. उसने बोला आई विल बी प्रेजिडेंट फॉर लाइफ. वॉट? यस, आई विल बी प्रेजिडेंट फॉर लाइफ. प्रेसिडेंट तो तुमने मुझे इलेक्ट किया, बट अब मैं लाइफ लॉन्ग बनाऊंगा. ओके नेहरू साहब ने थैंकफुली ऐसा कुछ भी नहीं प्लान सोचा. नेहरू साहब ने बोला नो, हर 5 साल के बाद या रेगुलर टाइमली जो भी पार्लियामेंट डिसाइड करेगा, हम जाएंगे और जन आदेश लेंगे, हम मैंडेट लेंगे, वी विल टेक द पीपल्स मैंडेट. इसी वजह से हमने लोकसभा का को बोला कि राज्यसभा परमानेंट हाउस है, लेकिन लोकसभा विल बी डिसॉल्व आफ्टर एवरी 5 ईयर्स. क्यों? क्योंकि 5 साल, वरना ये डिक्टेटरशिप ही है, एक तरह की डिक्टेटरशिप ही है कि भैया तुमने मेरे को एक बार इलेक्ट कर लिया, मैं नहीं जा रहा कहीं. डोंट डू दिस एंड दिस इज व्हाट वाज द सो कॉल्ड ट्रेजेडी ऑफ घाना, कि एक डेमोक्रेसी का स्टेप तो ले लिया, लेकिन तुम उसको कंटिन्यू नहीं कर पाए. सो द पॉइंट वॉज दैट वी आर अंडरस्टैंडिंग दिस इन वेरियस अदर प्लेसेस, कि हम कहीं ना कहीं इंडिविजुअल वेस्टेड इंटरेस्ट डेमोक्रेसी को ये आड़े आता है, एंड डेमोक्रेसी एक्चुअली उनके आड़े आते हैं. बोथ ऑफ देम यूजुअली डू नॉट रन फंक्शन टुगेदर. थैंकफुली बच्चे, वी शुड बी वेरी वेरी थैंकफुल एंड वी शुड बी वेरी वेरी फीलिंग सिक्योर ऑन दिस, कि हमारे यहाँ पे एक वाइब्रेंट डेमोक्रेसी है. ये ऑंग सांग सूची, आई होप तुमने इनके बारे में बहुत ही पढ़ा हुआ है. ये क्या पता रहे, कार्टून ही कितना बड़ा बात होता है, कि मिलिट्री डिक्टेटरशिप के खिलाफ एक लेडी ने, ओके ऑंग सांग सूची ने कितना स्ट्रगल किया है, ओके इन ऑर्डर टू एंश्योर कि हम उनको डेमोक्रेटिक राइट्स मिल जाए. ओके सो म्यांमार बर्मा में विच हैड बिकम इंडिपेंडेंट इन 1948 बिकेम अ डेमोक्रेसी, बट डेमोक्रेटिक रूल एंडेड इन 1962 विद अ मिलिट्री कू. इन 1990 इलेक्शंस वाज हेल्ड फॉर द फर्स्ट टाइम आफ्टर 30 इयर्स. द नेशनल लीग फॉर डेमोक्रेसी लेड बाय ऑंग सान सू ची वन द इलेक्शन, बट द मिलिट्री लीडर्स ऑफ म्यांमार रिफ्यूज टू स्टेप डाउन एंड डिड नॉट रिकॉग्नाइज द इलेक्शन रिजल्ट्स. Instead, the military put the elected pro-democratic leaders, including Aung San Suu Kyi, under house arrest. Political activists accused of even of most trivial offenses have been jailed. Anyone caught publicly airing views or issuing statements critical of the regime can be sentenced up to 20 years in prison. Despite being under house arrest, Aung San Suu Kyi continued to campaign for democracy. According to her, kitne acche words hai,
The quest for democracy in Burma is the struggle of the people to live whole meaningful lives as free and equal members of the world community. Inki wajah se unko Nobel Peace Prize bhi mila hai. This is how you are struggling, but wo struggle chalta ja raha hai. So please understand, you know, this is the power. Isiliye bola jata hai, right to vote ke saath saath tumhare duty to vote bhi hai. Aur hume har aisi adchan ya har aise corner sign se darna hoga ya danger sign se darna jayega jo hume democracy leta chale jayega. दूसरी साइड पर एक और प्रॉब्लम स्टार्ट होगी. ये डेमोक्रेसी कभी कभी तुम्हारा टूल भी बन गया, खासकर और सर्टेन स्ट्रॉन्ग कंट्रीज लाइक अमेरिका. यू नो ये अमेरिकन्स ने बोल दिया कि भाई हम है द चैंपियंस ऑफ डेमोक्रेसी. जहां पर भी डिक्टेटरशिप होगी या जहां भी डेमोक्रेसी चली जाएगी, हमारा फर्ज हो गया, हम इंटरफेयर करेंगे. और हमने ये बहुत क्लासिकली देखा इराक के केस में स्पेशली वॉज अ वेरी इंपॉर्टेंट वेरी मेजर प्रॉब्लम. ओके, बिकॉज इराक में सद्दाम हुसैन वॉज रूलिंग. ओके, एंड सद्दाम हुसैन को अमेरिका फॉर सम वेस्टर्न इंटरेस्ट बोलने लग गया कि इनके पास वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन है और वो वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन यूज करेंगे एक ना एक दिन वर्ल्ड में. तो हम वहां पर डेमोक्रेसी रिस्टोर करना चाहते हैं, हम सद्दाम हुसैन को हटाना चाहते हैं. और उन्होंने यूनाइटेड नेशंस की अपनी पावर यूज की. ओके, जो इन्होंने देखा इंटरनेशनल गेम्स. ये इंटरनेशनल गेम्स क्या है? ओके, ये अमेरिका कहते हैं ना यूएन हैज बिकम द नेक्स्ट यूएस और द यूएस हैज बिकम द नेक्स्ट यूएन. ये हो क्या रहा है? इन्होंने यूनाइटेड नेशंस को यूज किया, एक पूरा का पूरा गल्फ वॉर, एक नहीं दो हुआ. ओके, एंड डिस्ट्रॉयड एन एंटायर कंट्री. जब यूनाइटेड नेशंस के ऑब्जर्वर्स वहां गए तो वहां पर उनको कोई वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन नहीं मिला. तो यूनाइटेड नेशंस हैज इवॉल्व मेनी कन्वेंशंस ऑन दीज क्वेश्चंस दैट आर नाउ बाइंडिंग. The UN is a global association of nations of the world to help cooperation in international law, security, etc. The UN Secretary General is its chief administrative officer. What happens when a country attacks another country in an unjust manner? The United Nations Security Council is an organ of the UN, is responsible for maintaining peace and security among countries. Usi tarah se International Monetary Fund ka hi concept hai. However, the 15 members of the Security Council of the UN take such crucial decision. Council has 5 permanent members, that is US, Russia, UK, France and China. P5 बोलते हैं, permanent 5 है, और इनके पास veto powers है. तो actually United Nations ऐसा लगता तो है कि एक democratic function है, but ऐसा हो नहीं रहा. Some countries are running a major show in this part. उस जैसे International Monetary Fund है, International Monetary Fund में भी ज्यादातर powers इनके पास है. US, Japan, Germany, France, UK, China, Italy, Saudi Arabia, Canada and Russia. Remaining 170 countries have very little say. अरे यार डेमोक्रेसी तो फिर डेमोक्रेसी होती है ना, वहां तो फ्री एंड फेयर होना चाहिए. ये तो फिर पावर प्ले चल रहा है. ओके, सो दिस इज इट. और उससे पहले चलता था यूनाइटेड स्टेट्स एंड सोवियत यूनियन के बीच में. ओके, सो द पॉइंट हियर इज दैट वी हैव टू नोटिस कि डेमोक्रेसी चल भी रही है कि नहीं. जैसे इन दिस केस ऑफ वोल्फोविट्स, अ सीनियर ऑफिशियल इन डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस इन द यूएस कॉमनली नोन एज पेंटागन, ही वॉज द अग्रेसिव सपोर्टर ऑफ इन्वेजन ऑफ इराक. कार्टून कमेंट्स ऑन हिज अपॉइंटमेंट एज द प्रेसिडेंट ऑफ द वर्ल्ड बैंक. ओके, ये क्या बोल रहे हैं? ये बोल रहे हैं आई विल वर्क फॉर द डेवलपमेंट ऑफ द वर्ल्ड बैंक. ओके, द वे आई वर्क फॉर पीस एट पेंटागन. तो इन्होंने एक्चुअली यूटिलाइज किया द सो कॉल्ड मिलिट्री पावर्स एंड द यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की पावर्स टू डू दिस. ओके, ये बहुत प्यारा कार्टून है अगर तुम्हें दिखा है. ये एक मिलिट्री मैन, ओके, सिटीजन्स पे जबरदस्ती करके वोट करवा रही है. ओहो, ये डेमोक्रेसी है ही नहीं. डेमोक्रेसी के दो कॉमन वर्ड्स, फ्री एंड फेयर. ओके, सो ये डेमोक्रेसी भी कहीं ना कहीं टूल बनती जा रही है. ओके, फॉर पावरफुल कंट्रीज टू इंटरफेयर इन द अफेयर्स ऑफ अदर कंट्रीज, व्हिच इज ऑब्वियसली नॉट एन एक्सेप्टेबल वे ऑफ डेमोक्रेसी. डेमोक्रेसी हमको फ्री, फेयर एंड रेगुलर होना चाहिए. सो हाउ डू यू कनेक्ट विद यूपीएस एग्जाम? पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट ऑफ डेमोक्रेसी यू शुड नो. इलेक्शंस पूरा वर्ड बाय वर्ड यू शुड नो. यू हैव टू नो द एंटायर पार्लियामेंट्री प्रोसीजर्स. And you have to know the entire structure of governance with relationship to ensuring civic rights. Okay, people's rights. Okay, you will have to read. And obviously the fundamental rights, especially Article 21. So, tumhe is tarah se connect karna padega, my friends. Main fir bol raha hu, you will have to read this. This is your feedbacks that we are getting. We're very happy with your feedbacks. And please keep going on this. And then following. Absolutely. Let's crack it, my friends. Let's crack it. All right. तुम्हें पढ़ना पड़ेगा, तुम्हें हेल्प करने के लिए हम लोग यहाँ पर है. ओके, बट यू विल हैव टू डू द हार्ड वर्क योरसेल्फ. ओके, आई विल बी वेरी हैप्पी टू वेलकम यू ऑन माय प्लस कोर्सेस. इफ यू आर हैप्पी, इफ यू आर इंटरेस्टेड, प्लीज जॉइन मी ऑन माय कोर्स. माय कोर्स इज कंप्लीट.
course on Polity Governance and International Relations. If you want to come on the Plus platform, please join SIDLIVE, S-I-D-L-I-V-E. Congratulations, you will be on the Plus course. Until next time, God bless. Thank you.